से। ये क्या बकवास कर रही हो देवसेना? ये राजघराने की तलवार जो कोई भी निकालेगा उसी से तुम्हारा विवाह होगा। हलाल दे, निकालो ये तलवार। बाहुबली, अब तुम निकालो ये तलवार। बाहुबली जय हो, बाहुबली जय हो, बाहुबली जय हो। ऐसी कौन सी तलवार है जो इन दोनों से नहीं निकलेगी? ओ टोल जगीरों दा